हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू इंस्टॉल एसएसडी इन पीसी। यानी कि कंप्यूटर में एसएसडी अगर हमें लगानी है तो कैसे लगाएंगे और उसमें विंडो कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों, इस पीसी में एक हार्ड डिस्क ऑलरेडी लगी हुई है 500 GB की, जिसमें विंडो भी इंस्टॉल है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसकी जो प्रोसेसिंग है बहुत ही स्लो हो गई, जिसके कारण विंडो इंस्टॉल या लोड होने में काफ़ी टाइम लगाती है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन है कि हम इसमें एक छोटी यानी कि 128 GB की SSD लगाएंगे और इस SSD में विंडो इंस्टॉल करेंगे। जिससे क्या होगा कि हमारी जो बूटिंग टाइम है वो फास्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, ये 128 GB की SSD है। आप इसकी जगह 256 भी लगा सकते हैं या 212 या 512 GB भी लगा सकते हैं। लेकिन क्योंकि इसमें सिर्फ विंडो इंस्टॉल करनी है, इसको विंडो के लिए लगाना है, तो 128 GB भी काफ़ी है। क्योंकि बाकी का जो डेटा हमारा वो हार्ड डिस्क में ही रहेगा, इसमें सिर्फ विंडो ही इंस्टॉल होगी। तो चलिए पहले इसको कैबिनेट में फिक्स कर लेते हैं। पहले क्या करेंगे, जो पुरानी हार्ड डिस्क हमारी लगी है उसको थोड़ा डिस्कनेक्ट कर लेंगे। डाटा केबल हटा देंगे, पावर केबल भी हटा देंगे। डाटा केबल को मदरबोर्ड से भी हटा देंगे। तो अब इसमें हमने एक SSD लगानी है। तो दोस्तों, ये है कंसिस्टेंट 128 GB हार्ड डिस्क, SSD, जो कि चीप एंड बेस्ट है मार्केट में। टू 2.5 इंच SATA 128 GB। तो दोस्तों, इसको फिट करने के लिए आप इसको यहाँ पे भी माउंट कर सकते हैं। इस तरीके से ये 4 पेज लगेंगे, या फिर इस हार्ड डिस्क के साथ में इसको यहाँ पे भी लगा सकते हैं। यहाँ पे 2 स्क्रू टाइट हो जाएंगे। तो इसको हम इसी जगह पे फिट करेंगे। यहाँ पे एक स्क्रू टाइट कर देंगे। दोस्तों, स्क्रू को ओवर टाइट नहीं करना, हल्का सा टाइट करना है बस। और दूसरा स्क्रू यहाँ पे लगा देंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से हार्ड डिस्क भी इसमें फिट हो गई और SSD भी फिट हो गई। अब इसको कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले एक SATA केबल लेंगे, जिसको हम डाटा केबल भी बोलते हैं। इसको SSD से कनेक्ट करेंगे। ये वाला कनेक्टर आप देख के इसको लगाएंगे। और इसका जो दूसरा एंड है उसको मदरबोर्ड पे लगा देंगे। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो हम SSD लगा रहे हैं इसको SATA पोर्ट 0 या 1 में लगाना है, क्योंकि सबसे पहले इसको सिस्टम रीड करेगा। तो इसको पोर्ट 1 में लगा देंगे या 0 में लगा देंगे।
और इसको पावर भी देनी है। तो ये जो पावर का केबल है इसको भी कनेक्ट कर देंगे SSD के साथ। तो दोस्तों हमारी SSD कनेक्ट हो गई। अब इस हार्ड डिस्क को भी कनेक्ट कर देंगे। साटा केबल लेके जो पहले इसमें लगी हुई थी उसी से कर देंगे। तो इसको साटा पोर्ट 2 में लगा देंगे। पहले 0 में या 1 में SSD को लगाना है और सेकंड वाले में हार्ड डिस्क को लगाना है। और उसको पावर भी दे देंगे। तो दोस्तों हमने SSD को CPU के अंदर अटैच कर दिया है और अब हम SSD में विंडो इंस्टॉल करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले सेटअप में जाएंगे। तो सिस्टम को ऑन करते ही डिलीट या F2 बटन को कंटिन्यूसली प्रेस करेंगे। तो दोस्तों अब हम सेटअप में आ गए। दोस्तों यहाँ पे हमने क्या करना है कि हमने बूट ऑर्डर चेंज करना है। यानी कि बूट ऑर्डर चेंज क्यों करना है? क्योंकि अब हमने इसमें विंडो इंस्टॉल करनी है। तो अगर हम पेन ड्राइव से विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं तो पेन ड्राइव को फर्स्ट बूट में रखना है, और अगर हम DVD या CD से विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं तो DVD को फर्स्ट बूट ऑप्शन में रखना है। तो उसके लिए हम जाएंगे बूट ऑप्शन में, स्क्रॉल डाउन करेंगे, बूट ऑप्शन 1 यहाँ पे एंटर मारेंगे। तो दोस्तों क्योंकि हम CD से विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं तो जो सेकंड ऑप्शन है CDDV-DW GP70N, ये एक्सटर्नल DVD है जो मैंने अटैच कंप्यूटर से कर दिया है। इसको हम फर्स्ट बूट ऑप्शन में लेंगे। तो इसके ऊपर आके एंटर मार देंगे। अब आप देख रहे हैं कि बूट ऑप्शन 1 के सामने HP का जो DVD राइटर है वो शो हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, एक्सटर्नल जो हमारा DVD है उसमें ये CD लगा देंगे। और यहाँ तो आप F10 प्रेस कर सकते हैं या फिर सेव एंड एग्जिट में जाके बाहर आ सकते हैं। तो हम यहाँ पे F10 प्रेस करेंगे और यहाँ पे यस कर देंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं विंडो इंस्टॉल होनी शुरू हो गई है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि विंडो की जो फाइलें हैं वो सिस्टम में कॉपी होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे और स्क्रीन पे लिखा रहा है सेटअप इज स्टार्टिंग। और दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं कि आपने कौन सी विंडो इंस्टॉल करनी है, विंडो 10 होम या विंडो 10 प्रो। तो इन दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं। तो हम विंडो 10 होम को लेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे।
यहाँ पे करेंगे आई एक्सेप्ट द लाइसेंस टर्म्स एंड नेक्स्ट। यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हार्ड डिस्क के पार्टीशन शो कर रहा है ये। तो दोस्तों सबसे जो पहला ऑप्शन है वो है 119.2 GB, जो कि हमने इसमें एक SSD लगाई है 128 GB की, वो शो कर रहा है। 119 क्यों शो कर रहा है? क्योंकि बाकी का जो वो सिस्टम यूज़ करता है, यानी कि सिस्टम रिजर्व में चला जाता है। और जो नीचे जो 3 पार्टीशन है ये हमारी पुरानी वाली हार्ड डिस्क के हैं। तो हमने इस SSD में विंडो इंस्टॉल करनी है। इस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। और दोस्तों विंडो इंस्टॉल होनी शुरू हो गई है। कॉपिंग विंडो फाइल्स कंप्लीट हो गया। गेटिंग फाइल रेडी फॉर इंस्टॉलेशन। दोस्तों ये जो काउंटिंग यहाँ पे आपके सामने शुरू हो रही है, ये 0 से लेकर 100 तक जाएगी। यहाँ पे भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो दोस्तों फाइलें सारी कॉपी हो गई हैं 100%। और नेक्स्ट स्टेप शुरू हो गया। इंस्टॉलिंग फीचर्स भी कंप्लीट हो गया। अब है इंस्टॉलिंग अपडेट्स। अब दोस्तों सिस्टम रीस्टार्ट होगा। विंडो इंस्टॉल होते समय 2-3 बार सिस्टम रीस्टार्ट होता है, तो कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ऑटोमेटिकली होता है। यहाँ पे आपने कोई एंटर नहीं मारना। गेटिंग विंडो रेडी। यहाँ पे कोई की एंटर नहीं करनी। और दोस्तों यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है
इंडिया, यस कर देंगे। यहाँ पे भी इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट करेंगे और यस कर देंगे। इसको स्किप कर देंगे। यहाँ पे ये पूछा है कि हमने कनेक्ट करना है कि नहीं, इसको भी स्किप कर देंगे, स्किप फॉर नाउ। तो दोस्तों यहाँ पे ये नाम पूछ रहा है कि इस पीसी को कौन यूज़ करेगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं ABC। यहाँ पे आप कोई भी नाम डाल सकते हैं अपना, किसी का भी। नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ ये पासवर्ड के लिए पूछेगा तो इसको हमने कुछ नहीं डालना, नेक्स्ट कर देंगे। और यहाँ ये पूछा है कि मेक कोर्टाना योर पर्सनल असिस्टेंट। आप यस भी कर सकते हैं और नो भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सेप्ट कर देंगे। वी आर गेटिंग एवरीथिंग रेडी फॉर यू। दिस माइट टेक सेवरल मिनट्स। यहाँ कुछ टाइम लगेगा क्योंकि फाइनल विंडो हो रही है। ऑलमोस्ट देयर। तो दोस्तों ये हमारी विंडो 10 इंस्टॉल हो गई है और रेडी टू यूज़ है। तो दोस्तों इस तरीके से हम पीसी में SSD लगा के उसमें विंडो 10 इंस्टॉल करेंगे और जिससे कि हमारी जो बूटिंग टाइम है वो फास्ट हो जाएगा। तो चलिए इसको एक बार शट डाउन करते हैं और रिस्टार्ट करते हैं। रिस्टार्ट। तो दोस्तों आपने देखा कि विंडो जो है कम से कम 2 या 3 सेकंड में ही लोड हो गई, जबकि हार्ड डिस्क में यहाँ पे कम से कम 5 मिनट लग जाते हैं। कभी कभी बहुत स्लो चलता है तो टाइम ज़्यादा भी लग सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।